अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज डीसी एरो कंपनी का ये चाइना का पंखा, इसमें एक ऐसा फ़ॉल्ट नज़र आ रहा है जो काफ़ी कॉमन तो नहीं कह सकते, लेकिन इसका फ़ॉल्ट जो है ना वो जल्दी समझ में नहीं आता। ये पंखा देखें आपके सामने चल रहा है, लेकिन ये बार बार इसमें बीप की आवाज़ भी आएगी, ये देखें। और जब बीप की आवाज़ आती है इसका मतलब है ये कि बंद होकर दोबारा ऑन होता है। ये अभी और चेक करें, ये देखें तीसरी बीप आने के बाद आपको पता चल गया होगा कि ये पंखा चलता है, बंद हो जाता है, चलता है, बंद हो जाता है। इससे पहले हमने इसकी ये जो सर्किट है ये भी चेंज करके देखा है, लेकिन ये मसला हल नहीं हुआ। तो इसके पार उतार के जब इसको टेस्ट किया जाता है तो वो बिल्कुल ठीक स्मूथ चलता है, लेकिन जब पर लगाकर इसको रन करते हैं तो ये बंद हो जाता है, झटके लगाता है। तो इसका फ़ॉल्ट ट्रेस करते हैं। सबसे पहले हम इसको खोलेंगे। हाँ, अब हमने पंखे को खोल लिया है। अब हम इसके जो ऊपर से किट से वायर्स आ रही हैं वो सिंगल सिंगल हर एक वायर को चेक करेंगे कि आया कोई वायर डिस्कनेक्ट तो नहीं है। तो सबसे पहले पहली वायर को टेस्ट करते हैं मीटर के साथ, ये ओके है। अभी सेकंड चेक करते हैं। ये भी ओके है। ये थर्ड को चेक करते हैं, ये भी ओके है। तो अभी हम ये पंखे के अंदर से जो वायर आती है उनको चेक करते हैं। हाँ, ये तीनों ये भी ठीक है। तो अभी हम इस पंखे को ओपन किया है, तो इसमें मसला जो नज़र आया है वो ये है कि इसका जो ऊपर वाला वायरिंग है ना 6202, वो काफ़ी जाम है, जिसकी वजह से पंखे का ज़ोर लगता है और किट उसको डिस्कनेक्ट कर देती है। तो इसको हम एक जुगाड़ लगाने की कोशिश करेंगे। अगर चल गया तो ठीक है, वरना इसको चेंज करना पड़ेगा। सबसे पहले हम इसकी ना वायर को दोबारा टेस्ट कर लेते हैं ताकि कोई कन्फ्यूज़न ना रहे। तो वो उसके तीनों पॉइंट बिल्कुल ठीक वर्क कर रहे हैं, कोई उसमें ब्रेकअप नहीं है। और अभी इसको ना हम ऑयल देखते हैं कि ये काम करती है कि नहीं। ऑयल दिया है, वायरिंग को थोड़ा सा घुमा कर देखते हैं, शायद काम कर जाए। लेकिन मेरा ख़्याल है ये काम नहीं करेगा, क्योंकि ऑयल से इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो हाँ जी, ये हमने टेस्ट किया लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो इसको अभी ना इसकी वायरिंग की सील को उतार के इसमें ऑयल डाल के देखते हैं कि वाकई ये काम करता है या इसे चेंज ही करना पड़ेगा। लेकिन ये नहीं, अभी भी जाम है, ये काम नहीं कर रहा। तो हम इसे अभी चेंज करेंगे। तो इसे चेंज करके मैं आपको फिर दोबारा वीडियो पर लेकर आता हूँ। हाँ जी, हमने ये वायरिंग चेंज कर लिया है और ये देखें नया वायरिंग डाल दिया है। तो अभी हम इसको फिट करने के बाद आपको पंखे को टेस्ट करके दिखाते हैं। हाँ जी, अभी हमने उसको फ़िट कर लिया है। ऊपर वाला हिस्सा, किट वाला हिस्सा इसको फ़िट करने जा रहे हैं। तो हमने पंखे को फ़िट कर लिया और अभी इसको चला कर देख रहे, परों के बगैर चेक किया है तो ठीक है। लेकिन ये देखें इसके दोबारा टेस्ट करने के बाद भी इसमें फ़ॉल्ट आ रहा है, वो ही बीप की आवाज़ दे रहा है। तो इसलिए हम इसका जो किट के ऊपर ये जो आपको बड़ा सा कैपेसिटर 400 वोल्ट का नज़र आ रहा है, ये इसका कैपेसिटर ना फटा हुआ है, तो यानी कि ख़राब है।
अभी हम इसको चेंज करके दोबारा किट लगा के फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए फ़ाइनल में इसमें ये पता चला है कि ये बिल्कुल ठीक हो गया है। और इसमें असल फ़ॉल्ट जो वायरिंग था, वायरिंग की वजह से पंखा जाम हो जाता था, जिसकी वजह से किट ख़राब हो जाती थी। और जब वायरिंग चेंज किया तो किट में से हमने वो कैपेसिटर को दोबारा चेंज, नया कैपेसिटर डालने के बाद हमारा ये देखें पंखा बिल्कुल ठीक हो गया है। तो इस ऐसी नई वीडियो रिपेयरिंग मतलब और रिव्यूज़ के मतलब हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आपको हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके।